फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंडियन मॉम कॉम। मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि 1 साल से छोटे बच्चे को अगर सर्दी होती है और बार बार सर्दी होती है तो उसके पीछे क्या कारण है और सिर्फ एक बूंद के द्वारा हम उसकी सर्दी को कैसे दूर कर सकते हैं। ये बहुत खास इन्फॉर्मेशन है। जिन भी बच्चों को बार बार सर्दी हो जाती है, मदर को ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए। तो सबसे फर्स्ट बात करते हैं कि अगर बच्चे को बार बार सर्दी होती है तो उसके पीछे क्या कारण है। उनकी जो भी बच्चा 1 साल से छोटा है, उनकी जो नाभि होती है वो गीली होती है, बाहर से जरूर ड्राई दिखने लग जाती है, क्योंकि वो ड्राई तो जब बच्चा जन्म लेता है उसके 15 दिन के बाद वो हमें बाहर से तो ड्राई दिखने लग जाती है, लेकिन वो अंदर से गीली होती है। इसीलिए अगर हम बच्चे की नाभि को रोजाना सही तरीके से क्लीन नहीं करते, उसे बाथ देने के बाद, नहलाने के बाद उसे नहीं सुखाते कॉटन से, तो बच्चे के अंदर वो नमी, वो सर्दी चली जाती है नाभि के थ्रू और बच्चा बीमार हो जाता है, उसे सर्दी लग जाती है। अब इसको एक बूंद के द्वारा कैसे ठीक करें? आप हमेशा ही बच्चे को नहलाने के बाद बच्चे की नाभि को कॉटन से या कॉटन के किसी भी कपड़े से ज़रूर ड्राई करें। उसके बाद रात को सुलाते टाइम बच्चे की नाभि में एक बूंद, सिर्फ और सिर्फ एक बूंद आप सरसों का तेल डाल दीजिए। कभी भी बच्चे को सर्दी नहीं लगेगी। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, बहुत आजमाई हुई, ज़रूर फॉलो करें ताकि बच्चों को कभी भी सर्दी न लगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।